हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम खेलेंगे एयरप्लेन गेम। इसके अंदर बहुत मज़े आने वाले हैं। ये हमें एरोप्लेन दूसरी जगह से दूसरी जगह लेके जाना होता है। इस बार हम खेलेंगे, आपको दिखाते हैं। चलो प्ले करते हैं। इस बार हम पहले जाएंगे हम न्यूयॉर्क सिटी। डे 1 एरोप्लेन हमने अपना चूज़ कर लिया है। लोडिंग हो रही है दोस्तों। ये बहुत मज़ेदार गेम है। इसके अंदर हम अलग अलग लैंडिंग प्लेन, अलग अलग 7 हॉट एयर बलून और अलग अलग चीज़ें भी देख सकते हैं इसके अंदर हम। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा मैप। हमें जाना है, ये रेड कलर का प्लेन दिख रहा है आपको। यहाँ हम खड़े हैं अभी, यहाँ लैंड है। अभी ये खड़ा होगा, यहाँ से हम टेक ऑफ करके जो पॉइंट रेड कलर का वहाँ जाना है हमें। चलो स्टार्ट करते हैं। ये हम रनवे पे खड़े हैं, कैमरा सेट। और दोस्तों ये रेड प्लेन दिख रहा है येलो कलर के, और हमें इस साइड नॉर्थ को जाना है रेड कलर के इस पर। देखिए दोस्तों, बिल्कुल हम टेक ऑफ करने वाले हैं। दोस्तों टेक ऑफ हो गया हमारा। एक बार मैं फिर से आपको कैमरा दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये मैप हमारा हो रहा रनवे हमें दिख गया। स्पीड कम कर लेते हैं हम, बढ़ानी पड़ेगी क्योंकि हमें लैंड करना पड़ेगा। वो रहा दोस्तों रनवे, मेरे को दिख चुका है रनवे। बस हम रनवे पे लैंड करने वाले हैं, तो स्पीड बढ़ा दें। अभी दे दोगे दोस्तों। स्पीड बनाने से इससे लैंड हो जाएंगे हम। ये देखिए दोस्तों, हमें सबसे पहले ऊपर करना पड़ेगा थोड़ा सा, फिर धीरे धीरे नीचे, फिर बिल्कुल नीचे, फिर लैंड। ये देखिए दोस्तों, ब्लास्ट हो गया पर गलती से दोस्तों, माफ़ी चाहता हूँ इसके लिए। फिर से स्टार्ट करते हैं। इस बार हम न्यूयॉर्क ही जाएंगे, पर इस बार देखते हैं, इस पे नहीं जा सकते। इस बार मैं छोटा प्लेन लूँगा, माय फेवरेट स्मॉल वन। देखिए दोस्तों, अगर आपको ये डाउनलोड करनी है तो प्ले स्टोर में जाइए, एयरप्लेन गेम्स लिखिए तो उसमें ये आपको मिल जाएगा। इस बार बहुत लंबा डिस्टेंस है हमें जाने के लिए। एक शहर से बहुत दूसरे शहर पे जाना होगा हमें। अभी हम खड़े हैं, चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। ये देखो दोस्तों, प्ले स्टार्ट हो चुका हमारा। बस हम टेक ऑफ करने वाले हैं। स्पीड हमने कर दी है, पर ब्लास्ट हो गया। माफ़ी चाहता हूँ फिर से ब्लास्ट के लिए। इस बार आइसलैंड चलते हैं। आइसलैंड में हम आपको दिखाएंगे एयरप्लेन 182। इस पे ये पानी के एक दूसरे उस पे है। ये यहाँ पर कोई शहर नहीं है, सिर्फ एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ पे जाना है आइसलैंड पे। ये हम टेक ऑफ हो चुके हैं। हमारा स्पीड ले रही है अभी। ये टेक ऑफ हो गया हमारा। वो सामने हमें पहाड़ पे जाना है, वो बोलो। उसके लिए हम स्पीड डबल कर लेते हैं फटाफट से कि जल्दी पहुंच सके हम। एक बार दोस्तों मैप दिखा देता हूँ कैसे कहाँ पर अभी पहुँचे हम। देखिए दोस्तों, अभी आधे रास्ते पे ही पहुँचे हम। बस पहुँच ही रहे हैं दोस्तों, अभी आधे रास्ते पे पहुँचे। और यहाँ से ऐसे लग रहा है कि
बहुत आगे पहुंच चुके हैं, बहुत जल्दी पहुंच गए। ये डिस्टेंस बता रहा है कितना है, अभी 400 चल रहा है, 300। मैं दोस्तों स्पीड कम कर लेता क्योंकि मेरे को रेनिवल भी ढूंढ रहे हैं काफी। अभी हम प्लेन को थोड़ा डाउन कर देते हैं। वो रहा दोस्तों, मेरे को दिख गया। वो रहा, दिख गया दोस्तों आपको? दिख गया हो तो कमेंट करना मेरे को। यहाँ नीचे ले लेते हैं इसे ताकि हमें लैंड कर पाए इस पर, और बिल्कुल स्पीड कम कर देते हैं। दिख रहा है दोस्तों आपको? थोड़ी स्पीड बढ़ाएंगे कि कार जल्दी पहुंच सके। और इसमें आ रहा है कि हमें फटाफट से लैंडिंग करनी है या वो खुद ही लैंड कर देंगे, पर हम ऐसा नहीं करेंगे, हम खुद लैंड करेंगे क्योंकि है ना दोस्तों लैंड होने वाला है। हो गया दोस्तों, मैं लैंड गलत जगह ले लिया, हम थोड़ा आगे जाके लेंगे जहाँ मैं थैंक यू दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना मत भूलिए।